बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जो लोग लैपटॉप या कंप्यूटर चलाते हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इसके साथ नोटिफिकेशन घंटी को भी दबाएं और सेव कर दें। और जो लोग मोबाइल पर मेरी वीडियो देख रहे हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन घंटी को ऑन कर दें और ओके कर दें ताकि आपको रोज़ मेरी नई वीडियो देखने को मिले। तो नाज़रीन, आज मैं आपको खुश्क खांसी के बारे में बताऊंगी, जो कि गर्मी सर्दी में खुश्क खांसी बच्चों को बड़ों को लगती है, बूढ़ों को भी खुश्क खांसी होती है। रेशा नहीं फेंक सकते या निकलता नहीं है और वो जो है रेशे के बगैर भी खांसी हो जाती है और उससे जो आप तरह तरह के शरबत पीते हैं तो आराम वक्ती तौर पे तो आ जाता है नाज़रीन, मगर फिर भी जो है वो दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं हम। इससे जो है हमारी जो है दूसरे जो बीमारियाँ लग जाती हैं हमारे जिस्म की, तो इस वजह से हम बहुत परेशान होते हैं। तो मैं आपको सबसे नहायत ही आसान जो है नुस्खा बताऊंगी। आपने क्या करना है खुश्क खांसी के लिए। ये घर में आपकी चीज़ें मौजूद होनी चाहिए नाज़रीन। आपने अलसी है, ये देखें नाज़रीन, अलसी जो है हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो है अलसी आपने क्या करना है, इसको आपने जो है 25 ग्राम ले लेनी है या 50 ग्राम ले लें। तो इसके बाद आपने क्या लेना है, दूसरी चीज़ है वो है ये देखें नाज़रीन, मेथी दाना। ये मेथी दाना है, ये भी आपने 25 ग्राम ही लेना है। 25 ग्राम आपने अलसी लेनी है। तो इन दोनों चीज़ों का आपने पाउडर बनाना है। अलसी को अलहदा पाउडर बना लें, इसका अलहदा पाउडर बना के इनको आप मिक्स करके रख सकते हैं। जब इसका पाउडर बन जाए तो आपने सुबह उठना है, सबसे पहले आपने क्या करना है, गर्म पानी, नीम गर्म लेना है पानी, उससे आपने जो है सबसे पहले नाश्ता नहीं, कुछ नहीं बच्चों को देना, या बड़े जो भी खांसी में मुब्तला हैं तो उनको नाश्ते से पहले निहार मुँह आपने ये दोनों चीज़ों का जब आपने बनाना है पाउडर, तो इसका जो आपने हम वज़न पाउडर जब बना के आपने मिक्स करके एक शीशी में रख लें, कांच की बरनी में बना के रखें। तो इसका आपने 1 चम्मच जो है इतना भर के आपने जो है वो गर्म पानी के साथ मरीज़ को देना है। तो नाश्ता बाद में आप करवा सकते हैं, 10-15-20 मिनट के बाद आप नाश्ता करवा सकते हैं। तो जो खुश्क जो खांसी होती है बच्चे की या बड़ों की, तो वो जो है इस दवाई के खाने से बिल्कुल हमेशा के लिए, दवाई खाते ही तो आपको खुद फ़र्क पड़ेगा, हमेशा के लिए उसकी खांसी जो है ख़त्म हो जाएगी। और बार बार जो खांसी उठती है तो उसका खांसी का ये इलाज बेहतरीन है नाज़रीन। मैंने भी आजमाया बच्चों को, मैंने जब मेरे घर में भी खांसी हुई बच्चों को, छोटों को, तो मैंने भी उनको ये चीज़ इसी तरह बना के दी तो उनको फ़ौरन फ़ायदा हुआ। तो मैंने सोचा कि मैं आपको भी ये वीडियो में दिखाऊं ताकि आपको भी जो बच्चे या बड़े इस बीमारी में मुब्तला हैं तो वो ज़रूर चीज़ को इस्तेमाल करें नाज़रीन। उससे जो है खांसी का ख़ात्मा होगा और आइंदा जो है उससे जो है ये खाने से जो बार बार खांसी लग जाती है तो वो भी नहीं लगेगी। तो इससे जो है ये खाने से जो आइंदा खांसी लगती है उससे जो है बचाव रहेगा। तो नाज़रीन, आपने ये जो दवाई बनाकर रखनी है इंशाल्लाह ताला ये ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है, क्योंकि ये दवाई जो है पाउडर बना के जब रख लेंगे तो इसमें जो है किसी किस्म की जो है आपको परेशानी नहीं होगी। बार बार आप पाउडर बनाएं या बच्चे को दें, रोज़ाना आपने ये देना है। तो अगर आप निहार मुँह देंगे रोज़ाना तो उससे जो है उसकी खांसी जो है सारा दिन जो है खांसी नहीं उठेगी और जो बार बार हल खुश्क हो जाता है और खुश्की के मारे वो बच्चा जो है बार बार पानी आप पिलाते हैं तो ये भी जो है उसके गले में तरावट रहेगी इसके दवाई खाने से सारा दिन, और उसको जो है रिलैक्स अपनी सारा दिन उसकी ज़िंदगी जो है आइंदा भी अच्छी गुजरेगी। क्योंकि खांसी जो है उसकी वजह से सर में भी दर्द हो जाता है बच्चों के, बड़ों के, और पेट में भी खिंचाव हो जाता है और बीमारियां बहुत सारी नाज़रीन लग जाती हैं। खांसी इतनी जो है ख़तरनाक मोहलक में अमराज है जिसकी वजह से हम बहुत परेशान होते हैं, हम तरह तरह की जो है दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं। तो नाज़रीन, आपको किसी किस्म के अब दवाई खाने की इस्तेमाल करने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी, क्योंकि ये जो मैंने नुस्खे बताती हूँ ये घर की चीज़ों के होते हैं और मेरे आजमाए हुए होते हैं। और जिन जिन लोगों को ये बीमारी में मुब्तला हैं वो ज़रूर ये इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ताला जो है ये बीमारी उनकी ख़त्म होगी और आइंदा जो है इस बीमारी से बचे रहेंगे। तो नाज़रीन, अपना बहुत सारा ख्याल रखना। इंशाल्लाह मैं नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगी। अल्लाह हाफिज़।